पल्वराइज़र एरिया है हैवॉक का। हम कॉलर्स के डिस्टेंस और बॉटम चेक करेंगे। पल्वराइज़र एरिया हैवॉक QC हम चेक करेंगे। अभी वॉल से हैवॉक का जो डक्ट है, मेन डक्ट, वहाँ उसका डिस्टेंस क्या है। भैया इसका चेक करो। सेवन 740 आ रहा है, 740, 740। हम यहाँ मैप में देख पाएंगे। मैप में हमारा 658 दिखा रहा है, जो कि 100 mm जो है डिफर कर रहा है। डक्ट का साइज देखेंगे 22 इंच 22 इंच 550 22 इंच और विड्थ है 15 इंच 22 इंच बाई 15 इंच का हमारा डक्ट साइज़ है। प्लान में हम देख पाएंगे। ट्वेंटी 21 इंच बाई 18 इंच। बॉटम चेक करेंगे। एट फीट का बॉटम है हमारा। डक्ट का जो बॉटम आ रहा है एग्जैक्टली 8 फीट में आ रहा है। हमारा जो ये साइज़ है डक्ट का 18/21 वहाँ पे है, और यहाँ पे 18/15 का साइज़ है हमारा। अठारह इंच यस 18 इंच 15 इंच बाई 15 इंच। ओके, और हम लेंथ चेक करेंगे इसका लेंथ। कितना? 900 दिखाओ। ओके 900 प्लान में हम चेक कर पाएंगे। प्लान में 902 दिया है। ओके, बारह सौ यस 1200। प्लान में हम देख पाएंगे 1206 है, 1206। 900 900 902 है प्लान में। यस 1100 कितना? 1100 हाँ 1100 है प्लान में। हम चेक कर पाएंगे 1054 आई मीन 1054, जो कि हम यहाँ पे 50 mm ज़्यादा 1100 दिखा रहा है।